हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। गाइस, इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन के अंदर एक बहुत ही प्यारा और बहुत ही अच्छा टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा। फ़ोन से कॉल से रिलेटेड है। गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि आप अपने फ़ोन के अंदर ऑडियो रिंगटोन्स तो लगाते ही होगे, जैसा कि आप सबको पता होगा। बट गाइस, अभी बहुत ज़्यादा वायरल होने वाला ऐसा एक एप्लीकेशन है जिसके ज़रिए आप अपने फ़ोन के अंदर वीडियो रिंगटोन लगा सकते हो। आपका कोई सा भी वीडियो है या फिर आप वीडियो सॉन्ग्स पे रिंगटोन लगाना चाहते हो तो आप अपने फ़ोन के अंदर लगा सकते हो, जो कि आपके इनकमिंग कॉल के अंदर शो करेगा। ओके गाइज़, तो गाइज़ इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। तो गाइज़, इसके लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से जाके इसे डाउनलोड कर सकते हो बहुत ही सिंपल वे में। एंड गाइज़, अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पे न्यू हो तो गाइज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड साथ ही बेल आइकन प्रेस कर देना। तो गाइज़ चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको क्या करना है, आपको सीधे यहाँ पे देख सकते हो इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज़ इसका कुछ इस टाइप का खुलेगा, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे जो भी परमिशन मांगेगा आपको इसको परमिशन, यहाँ पे ऐड वैड आ रहा है अगर, तो ऐड को हटा दो। यहाँ से हम इसे परमिशन देते हैं। परमिशन देने के बाद यहाँ पे देखो दो ऑप्शन आएगा, ऊपर में वीडियो रिंगटोन, नीचे में सेटिंग्स। ठीक है, आपको सेटिंग्स पे आना है। पहले सेटिंग्स पे आप आ सकते हो। यहाँ आने के बाद आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शन मिलेगा, आप देख सकते हो। ऊपर में वाइब्रेट है, फ्लैश है, शेयर का ऑप्शन है, रेट है, प्राइवेसी एंड पॉलिसी। ओके गाइज, तो आपको अगर फ्लैश चाहिए तो फ्लैश के लिए इसको इनेबल कर लें। आप यहाँ पे देख सकते हो एंड वाइब्रेट। आप यहाँ से बैक आ जाओ। बैक आने के बाद यहाँ पे देखो वीडियो रिंगटोन ऊपर में लिखा है, इस पर क्लिक करो गाइज। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपसे जो भी परमिशन मांग रहा है आप इसको परमिशन दे दो। ठीक है गाइज, तो यहाँ से अगर परमिशन नहीं ले, इससे पहले वाले वीडियो में भी मैंने आपको बताया, उसको डिनाई करके नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको आपका एप्लीकेशन ढूंढ लेना है। तो यहाँ पे देखो लव वीडियो रिंगटोन फॉर इनकमिंग कॉल्स, आपको इस पर क्लिक करना है और इसको अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे मैंने परमिशन दिया। अब मैं यहाँ से बैक आऊँगा, आप देख सकते हो। ओ सॉरी गाइज, आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से डिनाई करके मैं बैक आ रहा हूँ। ठीक है, ये यहाँ से नहीं ले रहा है तो आपको सिंपली सा सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में जो भी एप्लीकेशन होगा जो आपने इंस्टॉल करके रख रखा है वो सारा यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका जो है वो ये वाला एप्लीकेशन है। यहाँ आने के बाद यहाँ पे ऐप परमिशन है, इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद इस सब को आप यहाँ पे परमिशन दे दो। ओके गाइज, तो आप देख सकते हो मैंने सबको यहाँ पे परमिशन दिया। अब मैं यहाँ से बैक आऊँगा। बैक आने के बाद गाइज अब देखो यहाँ से इसको हटा दो बस। ठीक है, तो यहाँ से हम इसे डिनाई करके हटाते हैं। उसके बाद अपने आप यहाँ पे देखो अलाउ का ऑप्शन है, आप अलाउ कर दो। करने के बाद यहाँ से फिर से मांग रहा है तो फिर से दे दो। देखो यहाँ पे रनिंग लिखा गया, अब बैक कर लो। बैक करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुलेगा, आप इसको देख सकते हो। यहाँ पे ऊपर देखो वीडियो कॉलर आईडी है और नीचे सेट बैकग्राउंड। सेट बैकग्राउंड पे जब क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको कुछ बैकग्राउंड देखने को मिलेगा, जो कि आप अगर इसमें से कुछ चाहत को आपके फ़ोन के अंदर से लगाना है तो यहाँ पे राइट साइड में टॉप में आप देख सकते हो, यहाँ पे गैलरी का एक या कुछ दिख रहा है, इस पर क्लिक करोगे तो गैलरी खुल जाएगा। तो गैलरी से भी आप कोई पिक्चर पहले लगा सकते हो, उस पिक्चर के ऊपर आपका वीडियो आएगा। गाइज स्टेप बाय स्टेप आप देखते रहें, मैं सब कुछ बताऊँगा। ओके गाइज, तो मैं यहीं पर से कोई सा भी एक ले लेता हूँ। तो मैं ये वाला ले लिया और यहाँ पे सेट कर दिया। अब देखो यहाँ पे तीसरे नंबर पे सिलेक्ट वीडियो है, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो गाइज़ आप यहाँ पे जैसा कि देख सकते हो चूज़ फ्रॉम गैलरी है ना गाइज़। तो आपको यहाँ से गैलरी में जाओगे तो वहाँ से भी आपको जो भी आपके पास वीडियो है वो वीडियो लगा सकते हो। नहीं तो आपको यहाँ पे ऑप्शन देता है, यहाँ पे कुछ वीडियोस, मेरा नेट थोड़ा स्लो है जिसके कारण यहाँ पे वीडियो नहीं आ रहा है, बट मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे ऑप्शन आता है, 2-3 वीडियो कंपनी देती है। ओके गाइज़, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे कुछ कुछ वीडियोस हैं जो दे रहा है। यहाँ पे मोर फ्री वीडियोस हैं, आप देख सकते हो, मोर एचडी वीडियोस। आप अगर इस पर क्लिक करते हो तो यहाँ पे कुछ वीडियोस जो है आपके सामने देखने को आपको मिल जाता है। तो इसमें से अगर आप कोई सा भी लगाना चाहते हो तो उस पर क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद गाइस देखो कुछ इस टाइप से चलेगा आपका वीडियो, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं आपको सुना देता हूँ, 1 मिनट गाइस। प्यार भी तोला होगा तुमने, अपना है तो फिर ना सही था।
तो गाइज़ जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे आपको शो अभी सुना दिया, शो करके दिखा दिया। अब यहाँ पे ऊपर से टॉप में देख सकते हो राइट साइड में एक टिक है, आप अगर यस कर दोगे इसको तो ये आपके इस पे लग जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो डाउनलोडिंग वीडियो लिखा रहा है, तो ये डाउनलोड होता है पहले, उसके बाद ये अपने आप अप्लाई हो जाएगा। अगर आपके गैलरी के अंदर कोई सा वीडियो है तो आप वहाँ से भी इसे लगा सकते हो। डाउनलोड होने के बाद गाइज़ यहाँ पे देखो सेट फॉर ऑप्शन दिया हुआ है, ऑल कॉन्टैक्ट्स दिया हुआ है एंड द इंडिविजुअल। ठीक है, आप सबको लगाना चाहते हो या किसी एक को लगाना चाहते हो तो यहाँ से आप कर लो। तो यहाँ पे मैं ऑल कर देता हूँ, ऑल कर दिया। ऑल करने के बाद ऐड आता है, हटा दो इसको। ठीक है गाइज़, आप देख सकते हो तो यहाँ पे इनेबल कह रहा है करने के लिए, फिर से परमिशन मांग रहा था तो मैंने यहाँ पे दे दिया, अब बैक आ गया। ठीक है गाइज़, तो इसमें थोड़ा सा यहाँ से हम बैक आते हैं, मैं दिखा रहा हूँ आपको। ठीक है, उसके बाद आपको प्रीव्यू देखना है। प्रीव्यू देखने के लिए यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करो। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो भी इनकमिंग कॉल आएगा कुछ इस टाइप से दिखेगा। मैं आपको सुना देता हूँ। ओके गाइज, वेट। इस दिल को ये समझा लिया। तो गाइज़ जैसा कि आप देख सकते हो इस टाइप से आप अपने इसके अंदर फ़ोन के अंदर वीडियो रिंगटोन लगा सकते हो बहुत ही सिंपल वे में। तो गाइज़ आज की इस वीडियो में बस इतना ही। एंड अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पे न्यू हो तो गाइज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन प्रेस कर देना। गाइज़ कुछ टाइम के लिए वीडियो नहीं आ रही थी क्योंकि कुछ हेल्थ इश्यूज़ थे, कुछ प्रॉब्लम थे जिसके कारण। तो गाइज़ अब वीडियो रेगुलर आएगा। तो गाइज़ वीडियो देखने के लिए आप सबका दिल से शुक्रिया। एंड गाइज़ प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एंड अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पे न्यू हैं तो गाइज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करें। एंड गाइज़ प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक करें। ओके गाइज़, मिलते हैं फिर से किसी न्यू वीडियो के साथ, तब तक